Hello, I'm Romila. Welcome back to Word Power Made Easy. In today's session, we'll learn how to talk about personality types. Before we begin, if you haven't subscribed to our channel, please do so and hit the notification bell. You can also join our Telegram channel and group. So here's a preview. These are the 10 words that we'll be learning today. Egoist, egotist, altruist, introvert, extrovert, ambivert, misanthrope, misogynist, misogamist, and ascetic. These words are used to describe various personality types. Kuch words aapko pehle se pata honge, and kuch words you'll be learning today. So let's begin. So the first word is egoist. Who is an egoist? Egoist bolta hai me first. Me pehle. The word ego is concerned with I, me, myself. What's in it for me? अगर आप उनकी हेल्प मांगोगे तो दे विल आस्क मुझे क्या दोगे पहले वो बोलो ओनली देन आई विल हेल्प यू ओनली इफ आई गेट समथिंग इन रिटर्न ओके दीज पीपल आर वेरी सेल्फिश इंटरेस्ट होगा कुछ ना कुछ इसीलिए दे विल टॉक टू यू दे विल बी नाइस टू यू दे विल हेल्प यू ओनली इफ देयर इज समथिंग इन्वॉल्व फॉर देम सच पीपल आर कॉल्ड एज ईगोइस्ट्स नेक्स्ट इज ईगोटिस्ट हु इज एन ईगोटिस्ट Someone who has false pride, height of conceit. Height of conceit का मतलब क्या है? Having too much pride, having excessive pride. अपने आप पे बहुत ज़्यादा गर्व होना, बहुत ज़्यादा घमंड होना. उसको बोलते हैं height of conceit. And having a false sense of pride. Thinking very highly of yourself. अपने आप को ऊपर रखना. Putting yourself on a pedestal. I am the best. You know, I have achieved this. I have accomplished so much. I'm very successful. Nobody can beat me. उसको बोलते हैं फॉल्स प्राइड एंड बोस्टफुल बोस्टफुल का मतलब है टू ब्रैग टू शो ऑफ प्राउडली अरे मेरे पास इतनी सारी एक्सपेंसिव शूज है मेरे पास इतनी सारी एक्सपेंसिव वॉचेज है यू नो आई वेंट ऑन दिस एक्सपेंसिव वेकेशन आई स्पेंड सो मच मनी दे जस्ट लाइक शोइंग ऑफ सो ऐसे इंसान को बोलते हैं हम ईगोटिस्ट नेक्स्ट इज एल्ट्रुइस्ट एंड एल्ट्रुइस्ट इज समवन हु लव्स टू हेल्प पीपल हु इज वेरी अनसेल्फिश And has a selfless concern for the welfare of others. They don't expect anything return. They will selflessly help you. मुझे return में कुछ नहीं चाहिए. Okay, I just want to help you. Are you okay? Let me help you. Everything else can wait. So ऐसे लोगों को बोलते हैं altruist. Introvert. Introvert तो आपने सुना होगा. It's a very common word. Who's an introvert? Someone who is unsocial, shy. They don't like to go out that much. They don't like being in crowded places. ज़्यादा party में जाना पसंद नहीं है. They also tend to have fewer friends. Okay, they prefer solitude. अकेले रहना ज़्यादा पसंद करते. They enjoy reading a book. I'll stay in the room. I'll read a book. I'll Netflix and chill. बस I prefer my own company. These people are called as introverts. इनके बिल्कुल opposite होता है extrovert. एक्सट्रोवर्ट कौन होता है समवन हु इज़ वेरी हाई स्पिरिटेड इनमें बहुत ज़्यादा जोश होता है दे आर वेरी एनर्जेटिक फन लविंग एंड आउट गोइंग दे ऑलवेज मेक प्लान्स विद देयर फ्रेंड्स चलो लेट्स हैंग आउट चलो पार्टी करते हैं चलो गोवा जाते हैं ट्रिप पे राइट दे लव बींग अराउंड पीपल एक्सट्रोवर्ट्स टेंड टू हैव मेनी फ्रेंड्स ओके नेक्स्ट इज एम्बीवर्ट एम्बीवर्ट इज लाइक अ बैलेंस्ड personality, a balance of introvert and extrovert, neither extreme, completely introvert bhi nahi hai and completely extrovert bhi nahi hai, they are in the middle, their personality depends on the situation or occasion, kaun sa kya situation hoga ya kaun sa occasion hoga, us pe depend karta hai ki how they will act, okay? Next is misanthrope, who is a misanthrope? Someone who hates people. जैसे ये बोल रहा है आई हेट एवरी वन ओके मिज़ेंथ्रोप इज समवन हु हेट्स पीपल दे हैव एन एम्बिटर्ड पर्सनैलिटी दे आर वेरी सिनिकल सिनिकल का मतलब क्या है अ सिनिक इज समवन हु डजंट ट्रस्ट एनीबडी ओके दे डोंट ट्रस्ट एनीबडी एंड दे ऑलवेज क्वेश्चन पीपल्स इंटेंशंस सो अगर कोई आपके लिए कुछ अच्छा बोले इफ समवन कॉम्प्लीमेंट्स यू और इफ समवन हेल्प्स यू Instead of thanking them or appreciating them, you will start thinking, why is this person being nice to me?
दे डेफिनेटली हैव सम ईविल इंटेंशन, जरूर दाल में कुछ काला है, अदरवाइज दे विल नॉट हेल्प मी बिकॉज पीपल आर सेल्फिश. ओके, यू कांट ट्रस्ट पीपल, ऐसे लोगों को सिनिकल बोलते हैं. ओके, एंड दे हैव एन एम्बिटर्ड पर्सनैलिटी. ओके, दे हैव अ वेरी एंग्री पर्सनैलिटी, जिसे बोलते हैं उसके मन में बहुत जहर है, एम्बिटर्ड. ओके, सच पीपल आर कॉल्ड मिज़ेंथ्रोप्स. नेक्स्ट इज मिसोजिनिस्ट. हु इज अ मिसोजिनिस्ट? समवन हु हेट्स वुमेन. एंटी फेमिनिस्ट. वॉट इज फेमिन, हु इज अ फेमिनिस्ट? समवन हु सपोर्ट्स इक्वल राइट्स एंड इक्वल अपॉर्चुनिटीज फॉर वुमेन. तो अ मिसोजिनिस्ट इज द ऑपोजिट, दे डोंट सपोर्ट दैट. एंटी फेमिनिस्ट होते हैं, दे आर वेरी सेक्सिस्ट, दे डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट वुमेन. हुज सेक्सिस्ट का मतलब क्या है? हैविंग वेरी ओल्ड फैशन या स्टीरियोटिपिकल थॉट्स अबाउट वुमेन, जैसे वुमेन बिलोंग इन द किचन, घर संभालो, बच्चे संभालो, कुक फूड, बस दैट्स योर ड्यूटी. वुमेन शुडंट बी इन्वॉल्व इन पॉलिटिक्स, वुमेन शुडंट बी इन स्पोर्ट्स, वुमेन शुडंट बी इन साइंस. तो ये जो टिपिकल ओल्ड फैशन स्टीरियोटिपिकल व्यूज है, अ पर्सन हु हैज सच व्यूज इज कॉल्ड सेक्सिस्ट. सो सच पीपल आर मिसोजिनिस्ट. ओके, पीपल हु हेट वुमेन. मिसोगमिस्ट. हु इज अ मिसोगमिस्ट? अ मिसोगमिस्ट इज समवन हु हेट्स मैरिज. दे हेट मैरिज, दे आर अगेंस्ट द आइडिया ऑफ मैरिज. शादी से प्रॉब्लम है इन लोगों को. सो अगर कोई आपका दोस्त हो जो आकर आपसे कहे कि अरे आई एम गेटिंग मैरिड, आई प्रपोज टू माई गर्लफ्रेंड, शी सेड यस वी आर गेटिंग मैरिड, तो इंस्टेड ऑफ कॉन्ग्रेचुलेटिंग हिम, इंस्टेड ऑफ सेलिब्रेटिंग विथ हिम, यू विल टेल हिम कि वाई यू गेटिंग मैरिड, आई यू मैड, आई यू क्रेजी, वाई यू गेटिंग मैरिड, डोंट रूइन योर लाइफ. शादी करके तुम फंस जाओगे, यू आर गोइंग टू रिग्रेट दिस, तो शादी मत करो. सो सच पीपल आर कॉल्ड मिसोगमिस्ट. ओके, दे हेट मैरिज, दे आर अगेंस्ट द आइडिया ऑफ मैरिज. नेक्स्ट इज असेटिक. असेटिक इज समवन हु एब्सटेन्स फ्रॉम अर्ली प्लेजर्स. एब्सटेंशन फ्रॉम अर्ली प्लेजर्स, त्याग करना, टू सैक्रिफाइस थिंग्स. ओके, लिव अ सिंपल सेक्लूडेड लाइफ. ओके, दीज पीपल आर रिलीजियस एंड स्पिरिचुअल, जैसे हर्मिट्स एंड मॉन्क्स, जैसे साधु होते हैं. यू नो, दे लीव होम, दे लीव ऑल देयर फैमिली, रिलेशनशिप्स, फ्रेंड्स. दे गो एंड लिव अ सिंपल सेक्लूडेड लाइफ. दे वेयर सिंपल क्लोथ्स, दे ईट सिंपल फूड्स, दे रिफ्रेन फ्रॉम एनी बैड हैबिट्स. ओके, नो ड्रिंकिंग, नो स्मोकिंग. दे स्पेंड मोस्ट ऑफ देयर टाइम सराउंडेड बाई नेचर. ओके, दे मेडिटेट, दे प्रे. ओके, ऐसे लोगों को बोलते हैं हम एसेटिक. नाउ वी हैव सम मैच द फॉलोइंग योर, सो टेक अ मिनट, पॉज द वीडियो and match the personality types with the with their respective meaning. So pause the videos, write down your answers, and then you can check whether your answers are correct or not. So I hope you have marked your answers, you can check whether your answers are correct. So egoist kaun hai? Believes in self advancement, concerned with themselves, main first. Egotist talks about accomplishments, boastful. Altruist likes to help others. So F, interested in the welfare of others. Introvert is A, turns thoughts inwards. Introvert, in. Extrovert uske opposite hai, out. Turns thoughts outwards, J. Ambivert is H, turns thoughts both inwards and outwards. Dono ka combination hai. Misanthrope is D, hates people. Misogynist is I, hates women. A misogamist is B, hates marriage. And ascetic is E, does not pursue pleasures of the flesh. So I hope you've noted where, if you've made any mistakes, you can go back from the start and take a look at the words again and try to understand the meanings. Next we have some yes and no questions. Again, read the questions and you're supposed to mark whether the answer is yes or no. Again, pause the video, note down your answers and check your answers. So pehla question hai, is an egoist selfish? Yes, the answer is yes. Is modesty one of the characteristic of egotist? Modest matlab to be humble. Okay, an egotist is not humble.
they brag, they exaggerate, they have too much pride. So, is modesty their characteristic? No. Is an altruist selfish? No. An altruist has selfless concern for others. Does an introvert pay much attention to himself? Yes. An introvert is turned inwards. Does an extrovert prefer solitude to companionship? No. Solitude matlab akelapan, akele rehna. An introvert prefers solitude, not an extrovert. So, no. Are most normal people ambiverts? Yes. Ambivert is a normal personality type. Introvert and extrovert are extreme personality types. So, normally people are ambiverts. Does a misanthrope like people? No. A misanthrope hates people. Does a misogynist enjoy the company of women? No. A misogynist hates women. Does an ascetic lead a life of luxury? No. They live a simple, secluded life. Does a misogamist try to avoid marriage? Yes, because a misogamist is someone who hates marriage. So I hope you've marked your answers and checked them. Let's move on. Now we'll learn the origins of the words, how these words are derived, and we'll also learn some related words. So first, let's learn the origin of egoist and egotist. So the word egoist and egotist comes from the Latin word ego. Ego basically comes from the Latin word ego, which means I, me. Okay? And the adjectives are egoistical and egotistical. Related word hai isse egocentric. Egocentric ka matlab self-centered. Okay? Involved in themselves, self-involved. Extremely egoistical. Egoist hai. An egocentric is an extreme form of an egoistical person. Egomaniacal. Egomaniacal matlab someone who has a morbid obsession, an unhealthy, an abnormal obsession, obsessed with themselves. Extremely egotistical. Okay, it's an extreme form of an egotistical personality. Next, altruist. Altruist comes from the Latin word alter. Alter ka matlab hai other. Ego matlab me, I, alter matlab other. Jaise altruist is concerned with the welfare of others, right? Uska adjective hai altruistic. So isse related words hai, alter se bahut sare English words aaye hai, jaise alternate. Alternate matlab to skip, jaise alternate days, Monday, Wednesday, Friday, right? Ya alternate numbers, to skip one, 3, 5. Alternative, alternative ka matlab hai other choice, jise multiple choice questions hote and aapke paas options hote A, B, C, D and you're supposed to choose the correct alternative, right? Alteration, alteration ka matlab hai change, jise aap tailor ke paas jate ho, ye shirt, ye dress alter kara do, okay? This dress is loose, so ye alter kara do. Alteration matlab to change something, to alter something. Altercation का मतलब है verbal dispute, किसी से बहस होना, okay? कहाँ सुनी होना, a verbal dispute, but it's a heated argument, it's very noisy, वो चिल्ला रहे हैं, आप चिल्ला रहे हो, okay? It's a verbal dispute. Alter ego, my other self, someone who is like you, जैसे आपका कोई दोस्त हो, who is quite similar to you in terms of personality, आपकी likes, dislikes भी काफी similar है, तो you will say कि अरे ये मेरा फ्रेंड है एंड ही इज माय अल्टर ईगो, मेरे जैसा है, ओके, समवन हु इज लाइक यू. नेक्स्ट इज मैच द फॉलोइंग है, अगेन पॉज द वीडियो, मार्क योर आंसर्स एंड देन यू कैन चेक. तो ईगो का है, ईगो का मतलब क्या है? वंस कॉन्सेप्ट ऑफ वन सेल्फ, आई, मैं. Egocentric है, self-centered, self-involved. Egomaniacal, morbidly, obsessively wrapped up in oneself, obsessed with oneself. Alter ego, one's other self. Alternate, to take one, skip one. Alternative is a choice. To alter is to change. And altercation is argument or verbal dispute. Introvert, extrovert and ambivert. Inke roots samajhte hai. These three words come from the Latin word
वर्टो का मतलब है टू टर्न, ओके, टू टर्न. तो इंट्रोवर्ट का मतलब क्या है? टू टर्न इनवर्ड्स. एक्सट्रोवर्ट मतलब टर्न आउटवर्ड्स. एंड एम्बीवर्ट मतलब टर्न बोथ वेज. एम्बीवर्ट इज द कॉम्बिनेशन ऑफ द टू, सो टर्न्स बोथ वेज. इनके एडजेक्टिव्स है इंट्रोवर्टेड, एक्सट्रोवर्टेड एंड एम्बीवर्सिव. नोट दिस, नॉट एम्बीवर्टेड, एम्बीवर्सिव. ओके, नाउ एम्बीवर्टेड में जो एम्बी है, दिस कम्स फ्रॉम लैटिन, जिसका मतलब है ऑन बोथ साइड्स, दोनों की तरफ. ओके, सो एम्बी से एक और वर्ड है इंग्लिश में, एम्बीडेक्स्ट्रस. एम्बीडेक्स्ट्रस का मतलब क्या है? एबल टू यूज बोथ हैंड्स विथ इक्वल स्किल, जो दोनों हाथों से काम कर सकता है. समवन हु कैन राइट विथ बोथ हैंड्स फॉर एग्जाम्पल, उसको हम बोलेंगे एम्बीडेक्स्ट्रस. ओके, काफ़ी पॉपुलर एग्जाम्पल है, आपने देखी होगी थ्री इडियट्स, राइट? तो उसमें वायरस कुड राइट विथ बोथ हिज हैंड्स, तो ही इज एन एग्जाम्पल ऑफ एन एम्बीडेक्स्ट्रस पर्सन. ओके, अच्छा, नाउ एम्बीडेक्स्ट्रस हैज लैटिन रूट्स एज वेल एज फ्रेंच रूट्स. तो ये समझते हैं, एम्बीडेक्स्ट्रस में ये जो डेक्स्ट्रस है, दैट कम्स फ्रॉम लैटिन डेक्स्टर, जिसका मतलब है राइट हैंड. ओके, वैसे ही लेफ्ट हैंड को बोलते हैं सिनिस्टर. लैटिन में डेक्स्टर इज राइट हैंड, सिनिस्टर इज लेफ्ट हैंड. वैसे ही फ्रेंच में ड्रॉइट इज राइट हैंड एंड गोश इज लेफ्ट हैंड. ओके, वंस अगेन, डेक्स्टर मतलब राइट हैंड इन लैटिन, सिनिस्टर मतलब लेफ्ट हैंड. फ्रेंच में ड्रॉइट मतलब राइट हैंड एंड गोश मतलब लेफ्ट हैंड. इसी से इंग्लिश वर्ड्स आए हैं डेक्स्ट्रस. डेक्स्ट्रस का मतलब है स्किलफुल, शोइंग स्किल स्पेशली बाय हैंड्स. जैसे अगर किसी की हैंड राइटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हो, या समवन हुज अ पेंटर, आर्टिस्ट है, जिसमें मैनुअल स्किल इन्वॉल्व है, हाथों से कुछ काम करते हैं, तो उसको बोलेंगे हम डेक्स्ट्रस. दे आर शोइंग स्किल, दे आर वेरी स्किलफुल. सो इट कम्स फ्रॉम लैटिन डेक्स्टर विच मीन्स राइट हैंड. तो नॉर्मली ऐसी समझ होती है कि राइट हैंड बींग द डोमिनेंट हैंड फॉर इन केस ऑफ मोस्ट पीपल, समवन हु यूजेस द राइट हैंड इज टेंड्स टू बी मोर स्किलफुल कंपेयर टू समवन हु यूजेस द लेफ्ट हैंड. ओके, सिनिस्टर मतलब लेफ्ट हैंड इन लैटिन, तो उससे डिराइव हुआ है इंग्लिश वर्ड. इंग्लिश में सिनिस्टर का मतलब है ईविल या डेंजरस. वैसे ही फ्रेंच में एड्रॉइट है राइट हैंड, उसी से इंग्लिश वर्ड आया है एड्रॉइट. एड्रॉइट मतलब क्लेवर, स्किलफुल. अगेन द राइट हैंड इज यूजुअली कनेक्टेड टू द टर्म्स स्किलफुल, क्लेवर, कि राइट हैंड यूज हुआ है मतलब यू आर क्लेवर, यू आर स्किलफुल, यू आर शोइंग स्किल. एंड गोश, गोश का मतलब है ऑकवर्ड, क्लम्जी. क्लम्जी मतलब टू डू थिंग्स इन एन ऑकवर्ड वे. जैसे यू टेंड टू समवन हु ड्रॉप, टेंड्स टू ड्रॉप थिंग्स. ओके, जैसे पानी का ग्लास रखा हुआ एंड यू एक्सीडेंटली स्पिल इट, यू टेंड टू ड्रॉप थिंग्स. ओके, ऐसे लोगों को हम क्लम्जी बोलते हैं. सो सच पीपल आर कॉल्ड गोश. ओके, नेक्स्ट, मिज़ेंथ्रोप, मिसोजिनिस्ट एंड मिसोगमिस्ट. मिज़ेंथ्रोप प्रोनंसिएशन चेक करो. मिज़ेंथ्रोप कैपिटल में है, एक्सेंट मार्क है, तो मिज़ेंथ्रोप में मिस, दिस सिलेबल इज स्ट्रांगली स्ट्रेस्ड. ये आ गया अपना श्वा, अ साउंड, वी ऑलरेडी डन दिस इन द फर्स्ट सेशन, राइट? एंड थ्रो, ओके, मिज़ेंथ्रोप. मिज़ेंथ्रोप कम्स फ्रॉम द ग्रीक वर्ड्स मिज़ेन प्लस एंथ्रोपोस. मिज़ेन का मतलब है टू हेट, एंथ्रोपोस का मतलब है मैनकाइंड, टू हेट मैनकाइंड. इसका एडजेक्टिव है मिज़ेंथ्रोपिक. ओके, ही इज अ मिज़ेंथ्रोपिक पर्सन. मिसोजिनिस्ट कैसे प्रोनाउंस करते हैं? मिसोजिनिस्ट, मिसोजिनिस्ट. अगेन इट कम्स फ्रॉम द ग्रीक वर्ड्स मिज़ेन मतलब टू हेट, और गाइन मतलब वुमेन, टू हेट वुमेन. एडजेक्टिव इज मिसोजिनिस्टिक. एंड मिसोगमिस्ट, मिसोगमिस्ट कम्स फ्रॉम मिज़ेन टू हेट, एंड गमोस मतलब मैरिज. एडजेक्टिव इज मिसोगमिस. रिलेटेड वर्ड्स है
एंथ्रोपोलॉजी कम्स फ्रॉम द रूट वर्ड एंथ्रोपोस. एंथ्रोपोस मतलब मैनकाइंड. एंथ्रोपोलॉजी इज द स्टडी ऑफ मैनकाइंड. फिलेंथ्रोपिस्ट कौन है? अ ह्यूमैनिटेरियन, समवन हु लव्स पीपल. अ डोनर, समवन हु इज इन्वॉल्व्ड इन चैरिटी. ओके, अजिम प्रेम जी है, रतन टाटा है, बिल गेट्स, इन लोगों को हम फिलेंथ्रोपिस्ट बोलते हैं. फिलेंथ्रोप कम्स फ्रॉम फिलिन टू लव. जैसे मिजिन का मतलब हेट है, वैसे फिलिन का मतलब है लव. सो ये दोनों ऑपोजिट्स हैं, मिजेंथ्रोप फिलेंथ्रोप, ये दोनों ऑपोजिट्स हैं. ओके, मिसैंड्रिस्ट इज अ पर्सन हु हेट्स मेन. जैसे मिसोजिनिस्ट हेट्स वुमेन, ओके, गाय मतलब वुमेन, वैसे ही एंड्रोस मतलब मेल. सो मिसैंड्रिस्ट मतलब समवन हु हेट्स मेन. एंड गायन से वर्ड आया है गायनेकोलॉजिस्ट, अ मेडिकल स्पेशलिस्ट हु ट्रीट्स फीमेल डिसऑर्डर्स. नाउ मिसोगमस, ये जो गेमोस है, गेमोस का मतलब मैरिज, इससे भी कुछ वर्ड्स डिराइव हुए हैं. मोनोगमी, मोनो का मतलब, मोनोस का मतलब है वन, तो मोनोगमी मतलब वन मैरिज, ओके, बीइंग मैरिड टू वन पर्सन. बिगमी, बाय मतलब टू, टू मैरिजेस, बीइंग मैरिड टू टू पीपल एट द सेम टाइम, उसको बोलते हैं बिगमी. एंड पॉलीगमी, पॉलीस का मतलब है मेनी, मेनी मैरिजेस, बीइंग मैरिड टू मोर देन टू पीपल, बीइंग मैरिड टू मल्टीपल पीपल एट द सेम टाइम. In some traditions, in some customs, it's normal to have multiple marriages. Okay? Now, polygamy is the general term, जिसका मतलब है multiple marriages. लेकिन if you want gender specific terms, तो वो होता है polygyny and polyandry. Polygyny मतलब a man who is married to many women, उसको बोलेंगे polygyny. And polyandry मतलब when a woman is married to multiple men, उसको बोलेंगे polyandry. Polygyny comes from gyne, women. Polyandry comes from andros, men. I hope this is clear. Ascetic. Again, note the pronunciation. Ascetic. Okay? Comes from Greek. Ascetis. Ascetis matlab monk or hermit. Sadhu. Right? And adjective is ascetic. Now, again we have matched the following. Pause the video and note your responses. So I hope you've marked your answers. Let's check your answers now. Ambidextrous ka matlab kya hai? Someone who can use both hands. So C, capable of using both hands with equal skill. Dextrous matlab skillful. F, sinister matlab evil. Right? Evil, threatening. J, gauche is awkward. B, philanthropious, H, love of mankind, a humanitarian. Adroitness matlab I, skill, cleverness. Monogamy matlab one marriage, K. Bigamy matlab two marriages, E. Polygamy is D, many marriages. Polygynous matlab many wives, man with many wives. And polyandrist matlab female with many husbands. So I hope you've checked your answers. Agar answers wrong ho rahe to koi baat nahi. You can watch the video again. Starting se dekho. Theek se dhyan do. And try to understand the meanings. Root words samjho. That will help you understand the meanings. Right? So I hope you have understood the session. I hope you enjoyed the session. Okay? I'll see you guys in the next video. Thank you for watching.